एक गांव में किशन नाम का किसान रहता था। वो रोज देर से उठता और खेत जाने में देर कर देता। उसकी बीवी बोली, किशन, अगर तू ऐसे ही सोता रहा तो फसल कोई और काट ले जाएगा। किशन ने सोचा, अब तो मुझे कोई ऐसा साथी चाहिए जो मुझे हर दिन जल्दी उठाए। अगले दिन उसने बाजार से एक मुर्गा खरीद लाया। पहले दिन मुर्गे ने इतनी जोर से बांग दी कि पूरा गांव जाग गया, बस किशन को छोड़कर। दूसरे दिन मुर्गा बोला, भाई, तुझे उठाना मेरा काम नहीं, अब तो अलार्म ही खरीद ले। तीसरे दिन किशन ने अलार्म घड़ी खरीदी, लेकिन जब वो बजने लगी तो मुर्गा डर के भाग गया। अब गांव वाले हंसते हैं, किशन के घर में अलार्म और मुर्गा दोनों हैं, पर उठता फिर भी नहीं। फिर मुर्गा रोने लगी, किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है।